Hello everyone, this is Venkatesh Chaturvedi, a verified educator on An Academy. और unbiased series की अगला एपिसोड आप लोगों के लिए मैं यहाँ प्रस्तुत कर रहा हूँ. So the next episode is on the topic of the new FDI policy of India. So we're gonna see whether the new foreign direct investment policy of India is correct or not. All right. Before I go forward, please do like, do share, to subscribe to the video and do comment in the comment section below any suggestions you have or a suggestion of the next topic which you would like me to cover. The topic is the new FDI policy. Kya hai ye nayi FDI policy? Abhi kuch hi din pehle ek change laya tha aapke FDI policy mein sarkar ne, jisme ye kiya gaya tha ki the land boundary jin jin country ke sath India ki hai, right? जिन जिन कंट्री के साथ इंडिया की लैंड बाउंड्री है वहां से अगर कोई भी एफडीआई आता है, वहां से भी कोई अगर फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आता है तो डायरेक्टली ऑटोमेटिक रूप से परमिशन नहीं मिलेगी और सरकार को उसको एक बार चेक करके और परमिशन देनी पड़ेगी. व्हाट आर दीज लैंड बाउंड्री कंट्रीज? कौन सी है कंट्रीज जिनके साथ इंडिया की लैंड बाउंड्री है? देयर आर सेवन सच कंट्रीज. यू हैव पाकिस्तान, यू हैव अफगानिस्तान, यू हैव चाइना, यू हैव म्यांमार, भूटान, नेपाल and of course your Bangladesh. So these seven countries are the countries jinke sath India ki land boundary exist karti hai, right? So in this context the FDI policy states that if any of these seven countries mein se FDI India mein aata hai to automatic roop se permission nahi milega and government ko ek bar intervene karke, government ko ek bar usko check karke permission dena ya kharij karna padega, right? So ye kyun kiya gaya hai? Why has the government followed this particular policy? Why did India adopt this policy? Let us understand that particular pehlu first. Us pehlu ko pehle samajhte hain. So first and foremost, we need to understand what China has been doing in this corona crisis. China has been following a very, very, very harsh predatory economic policy. Predatory approach, which is followed by China, is one of the prime reasons for this particular move by the government. इस कंटेक्स्ट में आप समझिए दैट चाइना ने इंडिया में क्या किया. 1.01% ऑफ द एचडीएफसी स्टेक वाज टेकन अप बाय द चाइनीज, व्हिच बेसिकली मींस 1.01% जो एचडीएफसी कंपनी है उसका स्टेक चाइनीज ने होल्ड कर लिया था जस्ट आफ्टर कोरोना क्राइसिस. हुआ क्या है? हुआ ये है कि चाइना हैज बीन द फर्स्ट वंस टू कम आउट ऑफ दिस कोरोना क्राइसिस. इट सीम्स दैट दे आर having an early advantage, an early recovery advantage, and they are using this particular early aapka recovery advantage to be very opportunistic and jahan jahan par ho sake economic apna needs ko, apne jo interest ko hai usko dekh rahe hain. isliye wo log kya karne ki koshish kar rahe hain? they are trying to buy stakes into various companies such as HDFC which was done in India. subsequently they have also done the similar maneuvers in different parts of the country. So Chinese government हो या Chinese आपके bank हो या Chinese आपके private companies हो, they have been looking in a very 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 opportunistic manner to buy the stakes in various companies. इस context में India को लगा कि जब India अभी corona से deal कर रहा है, जब economic growth नहीं हो रही है, सारा जो बाजार है, सारी जो चीजें हैं, आपके market है वो ठप बैठा हुआ है, तब ऐसा हो सकता है कि the China may take this as an opportunity to buy out many of the companies and which might lead to a greater holding of the companies abroad in China, right? इस particular context में India ने ये adopt की थी policy. It was in this context that India adopted the policy to shield our companies from the predatory policies by China. आप ये कह रहे हो मैं बार-बार China क्यों बोल रहा हूँ? देखिए, the move which India has done is obviously not saying that हम China से जो FDI आ रहे हैं उसको हम लोग डायरेक्टली ब्लॉक कर रहे हैं या वी आर यू नो नॉट इवन ब्लॉकिंग बट प्रोसीजरल उसमें हम लोग ने बदलाव लाया है. व्हाट वी हैव डन इज वी डन इट फॉर सेवन कंट्रीज. ओके, वन थिंग टू अंडरस्टैंड हियर इज दैट वी ऑलरेडी हैड दिस पर्टिकुलर यू नो क्लॉज विद टू कंट्रीज, दैट वॉज पाकिस्तान एंड बांग्लादेश. सो अगर कोई आपसे ये कहे कि यार ये कैसे एकदम से कुछ नया कर दिया है, सो इट इज नॉट समथिंग विच इज अनप्रेसिडेंटेड. पाकिस्तान और बांग्लादेश से एफडीआई अगर आता भी था तो आपके देर वॉज ऑलरेडी अ क्लॉज टू फॉर द गवर्नमेंट टू वेट इट. ऑलराइट, सो दिस इज समथिंग विच इज नॉट अनप्रेसिडेंटेड फर्स्ट ऑफ ऑल. सेकेंडली,
सेवन कंट्रीज जो हमने बात करी है, चाहे म्यांमार हो, चाहे पाकिस्तान हो, चाहे बांग्लादेश हो, चाहे अफगानिस्तान हो, चाहे नेपाल भूटान हो, दीज सिक्स कंट्रीज से तो वैसे ही एफडीआई के बहुत कम स्कोप है। एंड सो देयर इज वेरी लेस स्कोप ऑफ एफडीआई टू कम फ्रॉम दीज कंट्रीज एट ऑल। सो द इट एक्चुअली बिकम्स कि चाइना के ही ये एक तरह से खिलाफ आपका पॉलिसी करी गई है, क्योंकि चाइना इन द टाइम ऑफ कोरोना अर्ली अपॉर्चुनिटी से एडवांटेज यूज करके आपका बाय कर रहा है स्टेक्स इन दी कंपनीज, राइट। सो दिस इज द रीजन व्हाई इंडिया ब्रॉट दिस पॉलिसी। अब हम समझते हैं, मैनी ऑफ द एक्सपर्ट्स आर सेइंग दैट इंडिया शुड रिव्यू दिस डिसीजन। इंडिया को इसमें बदलाव लाने की जरूरत है, इफ नॉट रिमूव इट एटलीस्ट दे कैन रिव्यू इट एंड मेक सम चेंजेस। व्हाट आर द कंसर्न्स, व्हाट आर द सजेशंस गिवन टू यू नो टू दिस पर्टिकुलर चेंज और दिस अमेंडमेंट इन दी एफडीआई पॉलिसी। द फर्स्ट थिंग इज दैट दिस पॉलिसी डज नॉट हैव अ सेपरेट क्लॉज फॉर द ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट्स। क्या होते हैं ये ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट्स? एनी न्यू प्रोजेक्ट, कोई नया कंपनी कोई खोलना चाहे चाइना से ला करके, उसको भी अगर करना होगा तो द गवर्नमेंट विल हैव टू ब्रिंग इन द यू नो द वेटिंग प्रोसेस, एंड गवर्नमेंट के परमिशन के बाद ही जाकर कोई नया प्रोजेक्ट यानी ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट चल पाएगा। अदर थिंग इज, अगर इफ आर ऑब्जेक्टिव इज टू मेक श्योर कि इस समय प्रिडेटरी नेचर ऑफ द चाइनीज कंपनीज उसको हम लोग ब्लॉक करें, तो हम लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं कि आपके नए प्रोजेक्ट्स को भी थोड़ी बाधा आए? देखिए, वन थिंग यू शुड अंडरस्टैंड इज दैट वी आर नॉट स्टॉपिंग एनी एफडीआई। एफडीआई के परसेंटेजेस में कुछ चाइना के लिए या इन सेवन कंट्रीज के लिए बदलाव नहीं लाया गया है। द मेन थिंग इज दैट द प्रोसीजर हैज बिकम अ लिटिल टीडियस। प्रोसीजर में थोड़ा डिले होके आपका बाद में फिर परमिशन मिलेगा, इस टाइप से आपकी बात की गई है। सो इट्स नॉट अबाउट परसेंटेजेस, बट इट्स अबाउट द टाइम एंड इट्स अबाउट द प्रोसीजर एंड द रेड टेप, राइट। सो द थिंग इज, क्या ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट्स को करना जरूरी था कि या फिर हम उनको एग्जेम्प्ट कर सकते थे? दिस इज द फर्स्ट आपका सजेशन गिवन इन टर्म्स ऑफ द चेंज इन द एफडीआई अमेंडमेंट ऑफ द पॉलिसी। द सेकेंड इज, आफ्टर द ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट्स देर आर सर्टेन इन्वेस्टमेंट्स विच आर डन बाय द वेंचर कैपिटल फंड इन्वेस्टर्स। सो कुछ आपके नए नए स्टार्टअप इंडिया में होते हैं, उनको वेंचर कैपिटलिस्ट फर्म राइट एकदम सीड इन्वेस्टमेंट यानी कि बिगिनिंग इन्वेस्टमेंट देता है। उन कॉन्टेक्स्ट में भी अगर आप देखो, सो द ऑब्जेक्टिव इज नॉट टू यू नो इन अ प्रेडेटरी मैनर बाय आउट ए कंपनी, बट इट इज टू प्रोवाइड अ इनिशियल फंड सो दैट द कंपनी कैन एटलीस्ट स्टैब्लिश इटसेल्फ और द कंपनी कैन स्टार्ट इटसेल्फ, राइट। तो क्या वेंचर कैपिटलिस्ट फंड की तरफ से जो पैसा आता है या एंजल इन्वेस्टर की तरफ से जो पैसा आता है उस पर भी हम लोगों को ये चीज लगानी चाहिए या फिर उनको एग्जेम्पशन लिस्ट में डाल देना चाहिए? दिस इज द सेकेंड सजेशन विच इज गिवन। सो द फर्स्ट सजेशन इज अबाउट द ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट, द सेकेंड इज अबाउट द मनी कमिंग फ्रॉम द वेंचर कैपिटल फंड। ओके, थर्ड क्या है? द थर्ड थिंग इज, द थर्ड कंसर्न इज, जो चाइना ने इंडिया को ओवर द आफ्टर द पॉलिसी चेंज ब्लेम किया है। चाइना बोल रहा है कि ये जो पॉलिसी है इज अगेंस्ट द नेशनल ट्रीटमेंट पॉलिसी ऑफ द डब्ल्यूटीओ। नेशनल ट्रीटमेंट पॉलिसी के तहत ये होता है कि कोई भी अगर हम मूव करते हैं ट्रेड के पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में, या कोई भी अगर हम लोग यू नो पॉलिसी बनाते हैं ट्रेड के पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में, सो इट शुड बी यूनिफॉर्मली अप्लाइड ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड। सारी कंट्रीज को इक्वल ट्रीटमेंट मिलना चाहिए, देयर शुड बी अ नेशनल और एन इक्वल ट्रीटमेंट ऑफ ऑल द कंट्रीज। सो दे आर ब्लेमिंग दैट ये WTO के आपके जो पॉलिसी है नेशनल ट्रीटमेंट उसके खिलाफ जा सकता है। ओके, सो दिस इज वॉट द चाइनीज हैव बीन आपका ब्लेमिंग इंडिया फॉर। द नेक्स्ट इज दैट इट ऑल्सो क्रिएट्स अ प्रॉब्लम कि अगर आपने थोड़ा डिले कर दिया है, अगर आपने थोड़े बाधाएं बना दी हैं, अगर आपने थोड़ा थ्रेश होल्ड ऑफ अप्रूवल्स को इंक्रीज कर दिया है प्रोसीजरली, तो जो नई जो कंपनीज इस समय इंडिया में थोड़े दिक्कत में हैं, कुछ कंट्रीज जो हैं जिनकी बैंड बजी पड़ी है, बैंड बजी पड़ी मतलब दे आर नॉट एबल टू वर्क वेल, दे आर नॉट प्रॉफिटेबल, दे आर रीलिंग अंडर स्ट्रेस, उनके नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स हैं जो भी आप कह लो, राइट। वो कंपनी को अगर रिवाइव करना है तो उनको कोई खरीदेगा अगर बायर, तभी रिवाइव कर पाएगा, राइट। सम बायर इफ दे बाय अ पर्टिकुलर कंपनी देन ओनली दे वुड बी एबल टू रिवाइव दैट पर्टिकुलर कंपनी। अगर आपने चाइना से आते इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर ऐसी बंदिश लगा दी, बंदिश इन द सेंस जो मैं बार बार रिट्रेट कर रहा हूँ, इन द सेंस ऑफ गेटिंग अप्रूवल फ्रॉम द गवर्नमेंट, देन इट माइट रिड्यूस द इंटरेस्ट ऑफ सम पोटेंशियल बायर। कुछ जो बायर्स खरीद लेते उन कंपनीज को और रिवाइव कर देते उन कंपनीज को, वो कम हो जाएंगे। चाइना वाले लोग शायद कहेंगे यार लेट मी यू नो रादर इन्वेस्ट समवेयर एल्स जहाँ पे इट इज ईजियर टू इन्वेस्ट, इतना ज़्यादा आपका
पेपरबाजी में हमको फंसना नहीं पड़ेगा. ओके, दिस इज द नेक्स्ट कंसर्न. एंड फाइनली द कंसर्न इज दैट कुछ एग्जिस्टिंग कंपनीज हैं वो कंफ्यूज्ड हैं कि भैया आगे जाकर कहीं सरकार कुछ और ऐसे पॉलिसीज ना ले आए जिससे उनको आपका नेगेटिव हो जाए, बिकॉज दे आर हैविंग इन्वेस्टर्स फ्रॉम चाइना, या उनमें चाइनीज पैसा आया हुआ है, या ऐसी कंपनी उनमें इन्वेस्ट कर रही है विच आर ओरिजिनेटिंग फ्रॉम चाइना, राइट? सो द कंपनीज आर लिटिल परटर्ब्ड. द एग्जिस्टिंग कंपनीज इन इंडिया जिनके पास चाइनीज इन्वेस्टमेंट था या आपका उनको पेंडिंग था, तो दे आर लिटिल कंफ्यूज्ड अबाउट द प्रोसीजर्स, दे आर लिटिल कंफ्यूज्ड अबाउट द फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स इन टर्म्स ऑफ द गवर्नमेंट नेक्स्ट पॉलिसीज, एज वेल एज द फैक्ट दैट अगर उनको मान लीजिए अभी कोई कंपनी 12% स्टेक होल्ड करती है चाइना से कोई आपका इन्वेस्टर है, अब वो चाहता है 15% करना, वो 3% जो एडिशनल एफडीआई के लिए आना चाहेगा वो क्या उसको भी इस प्रोसीजर से आना पड़ेगा या फिर उनके लिए कोई एग्जेम्पशंस है? इन सब पे अभी थोड़ी ग्रे एरिया है, अ लिटिल कंफ्यूजन एग्जिस्ट, राइट? सो नाउ हैविंग अंडरस्टूड द बोथ द साइड ऑफ द स्टोरी, व्हाई गवर्नमेंट ब्रॉट इन दिस पर्टिकुलर पॉलिसी चेंज एंड व्हाई आर सम ऑफ द एक्सपर्ट्स प्रपोजिंग अ लिटिल चेंजेस इन द पॉलिसीज, आई हैव ब्रॉट इट इन फ्रंट ऑफ यू, इट इज अप टू यू टू डिसाइड दैट हु इज राइट, क्या गवर्नमेंट सही है या गवर्नमेंट शुड रीथिंक इट्स डिसीजन ऑन दिस एफडीआई पॉलिसी चेंज, राइट? थैंक यू सो मच गाइज, डू लाइक, डू शेयर, डू सब्सक्राइब टू द वीडियो, डू कमेंट इन द कमेंट सेक्शन बिलो इफ यू हैव एनी सजेशन अबाउट द अपकमिंग वीडियोज, एंड साइमल्टेनियसली डू फॉलो मी ऑन अनअकैडमी, आई टीच ऑन अनअकैडमी ऑल द जनरल स्टडीज सब्जेक्ट्स, एंड यू कैन सब्सक्राइब टू अनअकैडमी प्लस टू गेट एक्सेस टू द हाई क्वालिटी कंटेंट फॉर द यूपीएससी सिविल सर्विसेज प्रिपरेशन एग्जामिनेशन. ऑल दीज लिंक्स वुड बी गिवन इन द डिस्क्रिप्शन बिलो. थैंक यू सो मच गाइज, हैव अ नाइस डे एवरीवन, बाय बाय.